एक गांव में तरुण नाम का लकड़हारा रहता था। वह बहुत ही सरल और अच्छा था। तरुण रोज जंगल से रोज लकड़ियाँ काटता था और उसे बेचकर अपना गुजारा करता था। एक दिन की बात है, जल्दी से तैयार होकर जंगल की ओर चला जाता है। उसे बहुत देर हो जाती है, यह सोचते हुए लकड़हारा तेजी से जंगल की ओर चला जाता है। वहाँ जाकर लकड़ियाँ काटने लगता है। लकड़हारा जैसे लकड़ियों को लेकर जाता है और वह थोड़ा आगे ही जाता है और वह एक बंदर के बच्चे को देखता है और वह उस बंदर के बच्चे को देखकर उसे अपने घर ले जाने की सोच लेता है और उसे घर ले आता है। घर में लाकर उसका उपचार करता है और कुछ दिन बाद बंदर ठीक हो जाता है। बंदर का बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगता है। लकड़हारा जब लकड़ी काटने जाता तो बंदर भी उसके साथ साथ जाता और दोनों मिलकर लकड़ी काटते और लकड़ी घर ले आते। इसी प्रकार से बंदर जैसे दोस्त को पाकर लकड़हारा बहुत ही अमीर हो गया और वह बहुत खुश था। फिर भी वह लगातार मेहनत करता था। वह रोज़ लकड़ी काटने जाता था। एक दिन की बात है, लकड़हारा और बंदर दोनों लकड़ी काट रहे थे। बेटे ही थे लकड़ी काटे हुए। एक खूंखार भेड़िया आ जाता है वहाँ पे और वह लकड़हारे पर हमला कर देता है। बंदर लकड़हारे पर हमला होते देख गुस्से में आ जाता है और वह उस भेड़िया को दूर भगा देता है और भेड़िया बंदर की चोट खाकर भाग जाता है। फिर दूसरे दिन जब लकड़हारा लकड़ी काटने जाता है, उसी समय भेड़िया और चुड़ैल दोनों आकर लकड़हारे के सामने आकर खड़ा हो जाती है। बंदर अपने मित्र और दुश्मन से घिरा देखकर लकड़हारे के सामने आ जाता है। फिर चुड़ैल कहती हैं कि मेरी दुश्मनी सिर्फ लकड़हारे से है, तुमसे नहीं, तुम यहाँ से चले जाओ। और बंदर का बच्चा बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और उस भेड़िए को और उस चुड़ैल को दोनों को वहीं